हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में नेम ऑफ वर्ड्स यानी कि पक्षियों के नाम इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। सो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में उसका मीनिंग होने वाला है। ओके, सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड हमारे पास है पैरोट, PARROT, पैरोट। पैरोट मीन्स तोता। नेक्स्ट है मेकाऊ, MACAW, मेकाऊ। मेकाऊ मीन्स काकातुआ, जैसा कि फिगर में आपको दिख रहा है। ओके, चलिए नेक्स्ट है स्पैरो, SPARROW, स्पैरो। स्पैरो मीन्स गौरैया। नेक्स्ट है स्वान, SWAN, स्वान। स्वान मीन्स हंस। ओके, नेक्स्ट है क्राउ, CROW, क्राउ। क्राउ मीन्स कौवा। नेक्स्ट है पीजन, PIGEON, पीजन। पीजन मीन्स कबूतर। नेक्स्ट हमारे पास है पीकॉक, PEACOCK, पीकॉक। पीकॉक मीन्स मोर। नेक्स्ट है हुप्पू, HOOPOE, हुप्पू। हुप्पू मीन्स हुद। नेक्स्ट है काइट, KITE, काइट। काइट मीन्स चील। नेक्स्ट हमारे पास है फ्लेमिंगो, FLAMINGO, फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो मीन्स राजहंस, जैसा कि फिगर में आपको दिख रहा है, कुछ इस तरह का ये दिखता है। ओके, नेक्स्ट है ईगल, EAGLE, ईगल। ईगल मीन्स गरुड़। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है आउल, OWL, आउल। आउल मीन्स उल्लू। नेक्स्ट हमारे पास है मीनाह, MYNAH, मीनाह। मीनाह मीन्स मैना, MYNAH, मीनाह। मीनाह मीन्स मैना। नेक्स्ट हमारे पास है कोक, COCK, कोक। कोक मीन्स मुर्गा। नेक्स्ट है हैन, HEN, हैन। हैन मीन्स मुर्गी। नेक्स्ट है हमारे पास ईमू, EMU, ईमू। ईमू मीन्स ईमू। ओके, चलिए नेक्स्ट हमारे पास है क्वाइल, QUAIL, क्वाइल। क्वाइल मीन्स बटेर। नेक्स्ट है डक, DUCK, डक। डक मीन्स बतख। नेक्स्ट है ककू, CUCKW, ककू। ककू मीन्स कोयल। नेक्स्ट है किंग फिशर, KINGFISHER, किंग फिशर मीन्स राम चिड़ैया। नेक्स्ट है हमिंग बर्ड, ये पक्षी में सबसे छोटा बर्ड कहलाता है, सबसे छोटा। ओके, HUMINGBIRD, हमिंग बर्ड मीन्स हमिंग बर्ड। चलिए इसी प्रकार नेक्स्ट हमारे पास है, नेक्स्ट नेम ऑफ बर्ड हमारे पास है पेंगुइन, PENGUIN, पेंगुइन। पेंगुइन मीन्स पेंगुइन। पेंगुइन मीन्स पेंगुइन। ओके, नेक्स्ट है टोको टोकैन, टोको टोकैन, TOCOTOUCAN, टोको टुकान। टोको टुकान मीन्स टोको टुकान। नेक्स्ट है ऑस्ट्रिच, OSTRICH, ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच मीन्स शुतुरमुर्ग। नेक्स्ट है वल्चर, वल्चर, VULTURE, वल्चर। वल्चर मीन्स गिद्ध। नेक्स्ट हमारे पास है वुड पेकर, WOOD, वुड, PECKER, वुड पेकर मीन्स कट फोड़वा। सो इस प्रकार हम लोगों ने इम्पोर्टेंट नेम ऑफ वर्ड्स देखे हैं, जो कि 25 लगभग में हम देख चुके हैं। ओके, सो थैंक फॉर वॉचिंग। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।